अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आबिद अली। खबर शामिल करते हैं अर्जुन महेश्वरी की इन रिपोर्ट के मुताबिक समुद्री तूफ़ान बाय पर जो आए के असरात के बाइस ठट्ठा समेत पूरी साहिली पट्टी में आज भी वक्फे वक्फे से तेज़ हवाओं के साथ बारिश का सिलसिला जारी रहा और कई निशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। मूसलाधार बारिश के बायस पूरे ज़िला में इंसानी ज़िंदगी मफलूज होकर रहेगी। मौसलाती निज़ाम धर्म बरम, लोग घरों में मौसर होकर रहेंगे। समुद्री बंद हो गए।